सांझ के समय पीली फ्रॉक पहने नन्ही बिल्ली साइकिल पर निकली। टोकरी में उसका छोटा भाई बैठा था, डर से सहमा हुआ। माँ की याद में उसकी आंखें नम थीं, पर वो मुस्कुराई। हर मोड़ पर वो भाई को कहानी सुनाती ताकि उसका डर कम हो जाए। ठंडी हवा में उसकी फर कांप रही थी, फिर भी वो रुकी नहीं। घर की रोशनी दिखते ही भाई ने उसे कसकर पकड़ लिया। उस पल उसे समझ आया, प्यार ही सब